नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ दत्तात्रेय और आप देख रहे हैं स्टार इन्फोटेक CNC। दोस्तों, आज के इस एपिसोड में हम गणेश जी का मकर डेकोरेशन बनाएंगे। वो किस तरीके से बनाते हैं ये आज के एपिसोड में हम पूरा स्टेप बाय स्टेप देखेंगे।
अगर दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि आने वाले नए हर एपिसोड की जानकारी सबसे पहले आपको मिले। थैंक यू।